आपकी खांसी बार बार ठीक होकर फिर से लौट आती है? आइए जानते हैं आयुर्वेद 18 की इस श्रृंखला में आज काश रोग के बारे में। कफ या पित्त प्राणवायु के साथ जब कंठ में अटक जाता है तो खांसी उत्पन्न होती है। धूल, धुआं, ठंडा खाना या अधिक व्यायाम इसके कारण हो सकते हैं। खांसी के साथ गले में दर्द इसके लक्षण हैं ही। उपचार की बात करें, कफ का निस्सारण और दोषों का संतुलन इसके लिए बहुत आवश्यक है। उपयोग किया जाता है सितोपलादी चूर्ण, वसा अवलेह और कंटकार्यादि अवलेह। सूखी खांसी हो तो गुनगुना पानी प्रयोग कम करें। अदरक और शहद का प्रयोग आवश्यक होता है। शहद लेखक का काम करता है। दही और ठंडा पानी केले नहीं खाने चाहिए। लाभकारी प्राणायाम है भस्त्रिका, उज्जाई, अनुलोम विलोम। धन्यवाद।